Hello, my name is Aishwarya. I am from Sydney. Recently, I had appeared for a very important exam. The paper was so tough. I had given my best, but I had been very skeptical. It is one of the most important exam of my life. And after I had given my exam, I was going through YouTube. I came across this channel, Durlabh Samagri. I was watching few videos for positive energy, for positivity, and this channel really caught my eye. I watched few videos, and there I came across that we could actually contact if we had any problem. I was in a such a dire need of help. I contacted that number. And the process was so easy. Guruji contacted me back, and we had a chat. He was so nice and so thoughtful. He gave me all his time to listen to my problem, and because of the corona status, because of all the situation, in spite of everything, he helped me. He really helped me. He told me to stay positive. I do believe in God and I believe in miracles. I know that miracles do happen, but this was like a miracle experience for me. This is the first time ever where something so impossible. Something so impossible, something I had never even imagined came true. And it was all because of Guruji. He constantly gave me positive vibes. He just did not ask anything. For him, my problem was the most important. And he really took care of it. He just told me to stay positive. He told me that I would clear this exam. It was like a miracle for me because I had given my exam. I had already done whatever I had, whatever I could. I had given my best. Nothing could have been changed, you know, because I had already given it and I had come back home. I was stressed. I was so anxious. But Guruji calmed me down and he said, "This is possible. This is," and it was possible and it happened. For real, in my life, I passed my exam, and the first thing I did was I thanked Guruji for such a miracle. I'm always in depth with him because this was so important for me in my life, and he made it happen for me. So I would like to request everybody, please have faith. There are things sometimes. There are sometimes we don't have control over. There's Supreme God. There are these positive energies. There are people like Guruji who for whom others any problem, any smallest or biggest problem, they can take care of. They are the angels in disguise for us, you know. They are the bridge that connects us to the Supreme. I really and truly believe in Guruji, and I would really really want to thank him. He did not want anything in return. He just wanted to help me out. Like I told you, this was Corona time. And thank you so much. And guys, everybody, whoever's listening to this, please have faith. Please have faith in Guruji, have faith in God, have faith in yourself. And yes, miracles do happen. Thank you. ओम नमः शिवाय, शिव सबके सहाय। यदि आप भी परीक्षा में उत्तीर्ण होना चाहते हैं, परीक्षा में सफल होना चाहते हैं, तो इस मंत्र का जाप करते रहें। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप ऑस्ट्रेलिया में हो, टोरंटो में हो या भारत में। यदि कोई व्यक्ति इस मंत्र का जाप करेगा तो उसे सफलता अवश्य मिलेगी।
मंत्र शब्दों के उच्चारण से हुई वाइब्रेशन के साथ काम करते हैं और वाइब्रेशन इस संसार में हर जगह मौजूद है। तो आप कहीं पर भी जाप करेंगे, ये मंत्र आपको सदैव सफलतापूर्वक परिणाम देगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए इस मंत्र का जाप करना है, लेश मात्र भी त्रुटि ना आने पाए। यदि इसमें कोई त्रुटि आएगी तो यह मंत्र काम नहीं करेगा और आपको परिणाम नहीं मिल पाएगा। इस मंत्र को जाप करने से पहले कुछ सावधानियां यह हैं कि आपको कुछ दिनों पहले, जैसे कि 2 या 3 दिन पहले से ही आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ेगा। और जो लोग लंबे समय से ब्रह्मचर्य का पालन कर रहे हैं उनके लिए तो यह मंत्र बहुत ही सरल हो जाएगा। इस मंत्र का सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जाप करना है। ब्रह्म मुहूर्त में यानी कि 4 बजे से और 6 बजे के बीच में आप कभी भी जाप कर सकते हैं। ध्यान रहे, सूरज उगने के बाद इस मंत्र का जाप नहीं करना है। सूरज उगने से पहले इस मंत्र का जाप करना है और इस मंत्र का जाप करने के लिए आपको सफेद रंग के वस्त्र धारण करने होंगे और आपने सामने माँ सरस्वती की एक तस्वीर लेनी होगी। आपको माँ सरस्वती से यह प्रार्थना करनी होगी कि हे माँ, मुझ पर अपनी कृपा बनाए रखें, मुझे सद्बुद्धि प्रदान करें, मैं आपकी शरण में हूं। और उसके बाद आपको यह मंत्र जाप करना है। ध्यान से सुन लीजिए। ओम वाग्देव्य जय विद्महे कामराजाय धीमहि तन्नो देवी प्रचोदयात्। इस मंत्र का आपको 1108 बार जाप करना है और 1108 बार जाप करने के बाद आपके ऊपर माँ सरस्वती की कृपा बनने लगेगी। एक बार पुनः मैं आपको पूरी विधि बता देता हूँ किस प्रकार से आपको यह चमत्कारी मंत्र जाप करना है। आपको सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठना है, उसके बाद अपने दिनचर्या के काम कीजिए और उसके बाद नहा के आप आसन लगा के बैठ जाएं। आसन का जो रंग है वह सफ़ेद होना चाहिए और आपके जो वस्त्र हैं उनका रंग भी सफ़ेद होना चाहिए। सामने माँ सरस्वती की तस्वीर रखिए और माँ से प्रार्थना कीजिए कि हे माँ, मैं आपकी शरण में हूँ, मुझे सद्बुद्धि प्रदान करें, माँ मेरे ऊपर अपनी कृपा बनाए रखें। इस तरह से अनुग्रह करते हुए उसके बाद मंत्र का जाप करें और यह 1108 बार प्रतिदिन आपको करना है 7 दिन तक। 7 दिन के बाद यह मंत्र आपके लिए कारगर हो जाएगा, आपके ऊपर असर दिखाना शुरू होगा। और यदि आप ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए आए हैं तो एक बार जाप करने मात्र से ही आपके ऊपर यह असर दिखाएगा। और यह इतना शक्तिशाली मंत्र है कि इसे यदि बिना त्रुटिवत आपने जाप किया तो यह 100% आपको प्रणाम देगा। इसमें कोई दो राय नहीं है क्योंकि यह मंत्र हमने खुद जाप किया है और परिणाम आपके सामने है। आप किसी और के लिए भी यह मंत्र जाप कर सकते हैं, बशर्ते कोई त्रुटि ना हो और ब्रह्मचर्य का पूरा पालन किया गया हो और समय पे यह मंत्र जाप किया हो। इस मंत्र का जाप करने के बाद आप आसन को एक तरफ रख सकते हैं और अपने दिनचर्या में लग सकते हैं। यदि आपका कोई सुझाव हो अथवा कोई प्रश्न हो तो हमें व्हाट्सएप के माध्यम से आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। अधिक संख्या में कॉल उठाने की वजह से हर वक्त हम आपके जवाब नहीं दे सकते, इसलिए आप हमें ईमेल के माध्यम से भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। और यदि कुछ पूछना चाहते हैं तो सीधे व्हाट्सएप कीजिए, या आप बताना चाहते हैं, आपके साथ कोई घटी घटना बताना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल या व्हाट्सएप के माध्यम से भी बताना चाहते हैं तो बता सकते हैं। और यदि कोई सुझाव देना चाहते हैं तो वो भी हमें व्हाट्सएप के माध्यम से बता सकते हैं। और अगली वीडियो आपको किस विषय पर चाहिए वो भी हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम उसी विषय पे सबसे सरल और सटीक वीडियो आपके लिए अवश्य बना के लाएंगे। यदि कुछ भी आप इस वीडियो में से भूल गए हों, कुछ भी आपको लग रहा हो कि ये नहीं बताया गया, तो उसको कमेंट के माध्यम से पूछिए, ईमेल के माध्यम से पूछिए, आपको हम पूर्णतः जानकारी देंगे ताकि आप परीक्षा में उत्तीर्ण हो सकें। और वो अंत में कहते हैं ना कि अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चंडाल का, अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चंडाल का, काल भी उसका क्या करे जो भक्त हो महाकाल का।
ओम नमः शिवाय।